लड़की बुर्का पहने पर्दा नशी होकर स्कूटी से जा रही थी। असलम भाई मोटरसाइकिल से बराबर में आते हुए हुस्न के दीदार तो कराते जाओ। लड़की बोली, अब्बू मैं हूँ सलमा। चूहे को बोली बिल्ली, गोरी गोरी, दोनों लगे मिलने चोरी चोरी। चूहा बोला, आओ खेले आँख मिचोली। बिल्ली चूहे को खाकर बोली, जानू सॉरी, आई हैड लव स्टोरी। हस्बैंड ने ऑफिस में बैठे बैठे फेसबुक पे पोस्ट किया, पक्षी बन के उड़ता फिरूं मस्त गगन में। तभी वाइफ का कमेंट आया, धरती छूते ही धनिया ले आना अपने भवन में, वरना एक भी बाल बचने न दूंगी तुम्हारे चमन में। अचानक मेहमान आने पर बाकी देशों में और डियर व्हाट इज सरप्राइज, अपने इंडिया में इनको भी अभी मरना था यहाँ। प्यार की कोई उम्र नहीं होती, यह बात आजकल के बच्चों ने कुछ ज़्यादा ही सीरियस ले ली है। इस वीडियो को देखने से आपको थोड़ा सा भी खुशी महसूस हुई हो तो कृपया अपने दोस्तों को भी हंसाएं।